बिजली का नंगा तार उस पर गिर गया, जिससे उसके शरीर में 7000 वोल्ट से ज्यादा बिजली दौड़ गई। वह इतना बुरी तरह जल गया था कि उसने अपने दोनों पैर और एक हाथ खो दिया और डॉक्टरों को उसकी त्वचा के बड़े हिस्से बदलने पड़े। लेकिन इससे उसकी पसीने की ग्रंथियां नष्ट हो गईं, जिसका मतलब था कि उसे पसीना नहीं आ सकता था, और इसका मतलब यह था कि वह अपने शरीर को ठंडा नहीं रख सकता था। बजाय इसके उसे हरदम ऐसी चलाना पड़ देता था ताकि शरीर गर्म न हो। पर एक दिन बिजली गई, ऐसी बंद हुआ और अगले दिन वह मृत मिला।